दादी हर रोज सेब के पेड़ से सेबों को तोड़ती है, लेकिन एक दिन सेब के पेड़ से बहुत सारे सेब गायब होते हैं। तो दादी समझ जाती है और झोपड़ी के कोने में जाकर पेड़ पर नजर रखती है। तभी एक बड़ा कबूतर आता है और पेड़ से सेबों तोड़ने लगता है। फिर कबूतर सेब को तोड़कर जाने लगता है और दादी उसके पीछे पीछे जाती है। फिर कबूतर अपने घर आ जाता है और अपने बच्चों को सेब खिलाने लगता है। दादी समझ जाती है कि कबूतर हर रोज अपने बच्चों के लिए सेबों को तोड़कर लाता है। फिर एक दिन गांव में बाढ़ आ जाती है और कबूतर के सभी बच्चे बाढ़ में बह जाते हैं। तभी दादी कबूतर के पास भागते हुए आती है और कबूतर को अपने साथ ले आती है। अब कबूतर दादी के साथ रहने लगता है, लेकिन फिर भी कबूतर रो रहा होता है क्योंकि किसी ने लाइक